वालेकुम दोस्तों, आपने ये आवाज़ वाज़े सुन ली है। जब गाड़ी जंप खड्डों में जाती है तो इस तरह की आवाज़ करती है, चीखती है और शोर करती है। और ख़ास तौर पे जब चाहे गाड़ी खड़ी हो, स्टीयरिंग मोड़ने पर भी गाड़ी आवाज़ करती है। तो जिस तरह ये लकड़ी के टूटने की आवाज़ हो या इस तरह की आवाज़ें करती है, तो इसकी जो मेन वजह है वो मैं आपको बता देता हूँ। वैसे इस गाड़ी का भी काम होना है, जब वो काम होगा तो उस पर भी मैं कोशिश करूँगा एक वीडियो बना दूँ, तफसील से आपको वाज़े करके पुरज़े दिखा दूँ। तो बहरहाल अभी मैं आपको बता देता हूँ जो इसकी मेन वजह होती है वो क्या है। तो वीडियो आगे शुरू करने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है, जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें, उनके ताउन का शुक्रिया। तो दोस्तों, ये जो गाड़ी जब मतलब जंप खड्डों पर चीखती है या फिर जब स्टीयरिंग मोड़ने पर आवाज़ करती है, तो इसकी जो मेन वजह है मैं आपको इधर से दिखा देता हूँ। ये देखें, तो ये देखें, ये वाज़े देख लें। ये देखें, ये जो गाड़ी का जो चिमटा होता है ना, ये आपको नज़र आ रहा होगा। जब ये गाड़ी बहुत ज़्यादा चल चुकी होती है और ये जंप खड्डों वाले रोड पर या फिर ये कच्चे रोडों पर ये गाड़ी चलती है और इस गाड़ी का काम नहीं होता, तो फिर इसका क्या होता है, इसके पुर्जे नीचे से हो जाते हैं खुश्क। तो ये देखें, इसके अंदर एक गोली होती है, गोली नुमा। ये देखें यहाँ पर बाल नुमा, ये इसमें यहाँ इसके नीचे एक गोली नुमा होती है। वो बिल्कुल जब खुश्क हो जाती है तो फिर गाड़ी जो है ना, स्टीयरिंग मोड़ने पर भी आवाज़ करती है और जंप खड्डों पर भी बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है। तो ये दोनों चिमटों की दोनों तरफ ये होती हैं, इसकी भी होती है और उस साइड पर भी होती है। और एक तो ये हो गया, ये होती है। और दूसरा, ये बाज़ोकात शाखें, ये देखें, शाखों के नीचे इधर ये छोटे से वो बेरिंग नुमा होते हैं। अगर वो भी खुश्क हो जाएं तो फिर ये गाड़ी स्टीयरिंग मोड़ने पर आवाज़ करती है। तो इस साइड पे मैंने दिखा दिया, ये देखिए, ये सामने से ये चिमटा आपको वाज़े नज़र आ रहा है। तो ये तो सिर्फ खुश्क होने की वजह से होता है, जो गाड़ी मतलब चीखती है, गाड़ी जंप खड्डों पर चीखती है, तो ये तो एक खुश्क होने की आवाज़ होती है। और बाकी जो जब गाड़ी जंप खड्डों में वैसे जो इसका शोर होता है, आवाज़ करती है, खट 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 की आवाज़ करती है। तो जो इसके एक्सल होते हैं, एक्सल जिसको गोडे भी बोलते हैं, ये देखें, ये नज़र आ रहा होगा। तो ये अगर ढीले हों, अगर ये ढीले हो जाएं, इनमें लचक ज़्यादा पड़ जाती है, तो फिर भी गाड़ी जंप खड्डों पर आवाज़ करती है। तो ये हालांकि मामूली सी चीज़ें हैं, और इसका हल जो मैकेनिक करते हैं वो ये करते हैं कि आरजी इसका जो हल होता है, सुरंज के अंदर जो ऑयल होता है उसको भर देते हैं सुरंज के अंदर। और ये यहाँ से जो इसका ये देखें, ये बूट नुमा लगा हुआ है, ये इसके अंदर यहाँ पर ये यहाँ पर इसके अंदर वो जो है ना ऑयल सुरंज के ज़रिए डाल देते हैं। तो वो आरजी काम होता है, वो सही तरह से नहीं पहुंच पाता। ये काम करते हैं, या फिर जब गाड़ियां धुलवाने जाते हैं सर्विस पंप वालों के पास, वो नीचे से डीजल मरवाते हैं या फिर जो काला मोबाइल होता है वो थोड़ा सा लगवा लेते हैं। तो ये आरजी काम होता है। तो ये आरजी काम ना करवाएं, बल्कि इनका मुस्तकिल जो परमानेंट इसका हल होता है यही होता है, गाड़ी को मैकेनिक के पास, तो मुस्तकिल जो इसका हल होता है यही होता है, मैकेनिक के पास इसको ले जाएं और जो सस्पेंशन वाले पुर्जे हैं वो खुलवाएं, चिमटे, शाखें वगैरह और छोटे मोटे चीज़ें जो हैं उनको ग्रीस करवाएं, ऑयल लगवाएं, सही तरह से उसके काम करवाएं। या फिर अगर वो ढीले हैं, वो ज़्यादा काम मांगते हैं, तो फिर वो खरादे के पास भी काम होता है। अगर काम ज़्यादा निकल आता है तो फिर वो खरादे के पास होता है। या फिर कोई चीज़ बिल्कुल बनने के काबिल नहीं होती तो फिर वो तो साफ ज़ाहिर चेंज होगी। या फिर ये देखेंगे, स्टीयरिंग असम्बली जो होती है, ये सामने आपको बूट नज़र आ रहा है वाज़े। तो अगर इसमें इसका बूट फट जाता है, तो जब इसके अंदर ऑयल या वो जो ग्रीस होती है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए, उसके अंदर मिट्टी चली जाती है, तो ये ज़्यादा अरसा चलने के बाद ये आहिस्ता आहिस्ता खुश्क हो जाता है। जब ये मुकम्मल तौर पर इसकी स्टीयरिंग जो असम्बली है वो खुश्क हो जाती है, स्टीयरिंग बॉक्स इसको बोलते हैं, तो जब ये मुकम्मल खुश्क हो जाता है तो फिर भी गाड़ी यही आवाज़ें करती है, चीखती है गाड़ी।
جمپ کھڈے نہ بھی ہوں تو ایسے اگر آپ اسٹیئرنگ کو موڑتے ہیں تو گاڑی آوازیں کرتی ہے. تو یہی مین وجہ ہوتی ہے. تو اس کا مستقل حل یہی ہوتا ہے کہ میکینک سے اس کو اچھی طرح سے کھلوا کر ان کو گریس کروائیں اور اس کو جو ہے نا جو جن جگہوں پر آئل لگتا ہے وہاں پر یہ لگوائیں. تو یہ کوئی زیادہ کام نہیں ہے. تو اگر آپ اس میں بھی ڈیلے کرتے ہیں تو پھر کام بڑھ جاتا ہے, پھر چیزیں پرزے خراب ہونے لگ جاتے ہیں. تو مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے میرا چینل لازمی سبسکرائب کریں. اور اگر کوئی بات پوچھنی ہو تو وہ آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. حالانکہ یہ ایک کوئی زیادہ بڑا مسئلہ نہیں ہے, نہ کوئی اہم مسئلہ نہیں ہے, یہ ایک معمولی سی بات تھی جو میں نے آپ تک شیئر کر دی. تو ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.